वेलनेस चैनल के शो में मैं आपका स्वागत करती हूँ। मैं हूँ आपकी होस्ट पूनम शर्मा। दोस्तों, ये जो सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम होती है ना, ये होती तो बहुत छोटी सी है, लेकिन आपका पूरा दिन खराब कर देती है। नाक बंद, सर में दर्द, उलझन, ना उठते चैन ना बैठते चैन। और ये सर्दी के मौसम में ही नहीं, किसी भी मौसम में हो सकती है। तो चलिए, आज हम आपको ऐसे 7 घरेलू नुस्खे बताते हैं जिन्हें अपनाकर आप सर्दी जुकाम से राहत पा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला नुस्खा है किशमिश। यह नुस्खा आपको सोने से पहले आजमाना है। थोड़ी सी किशमिश पानी में डालकर पीस लें। अब इसमें थोड़ी सी शक्कर मिलाकर 1 कप पानी में उबाल लें। पानी जब ठंडा हो जाए तो उसे पीकर सो जाएं। 2 दिन में सर्दी जुकाम दोनों गायब। दोस्तों, दूसरा नुस्खा थोड़ा अजीब है, पर है बेहतरीन। आप तो जानते हैं कि हल्दी हेल्थ के लिए कितनी फायदेमंद होती है, और ये सर्दी जुकाम में भी जोरदार काम करती है। जुकाम अगर जम जाए तो थोड़ी सी हल्दी जलाकर नाक में उसका धुआं लें। इससे नाक तेजी से बहेगी और कुछ ही देर में सर्दी जुकाम में आराम मिल जाएगा। तीसरा नुस्खा है लहसुन। जी हाँ, हल्दी की तरह ही लहसुन में भी हेल्थ को फायदा पहुंचाने वाले जाने कितने ही गुण छिपे हैं। सर्दी जुकाम होने पर लहसुन की कुछ कलियां उबालकर सूप बना लें। आधा कप सूप दिन में 2 बार पीने से सर्दी जुकाम में काफी आराम मिलता है। सर्दी जुकाम के इलाज का चौथा नुस्खा जो है, उसमें ना तो आपको कुछ खाना है और ना ही पीना है। बस आप पिसी दालचीनी, पिसी काली मिर्च, पिसी इलायची और पिसा जीरा बराबर मात्रा में लेकर एक सूती कपड़े में बांध लीजिए। पोटली जानते हैं ना आप? जी हाँ, बस कपड़े की पोटली बना लीजिए। इसे बार बार सूंघिए। इसे सूंघने पर आपको छींक आएगी, लेकिन इस तरह से आपकी बंद नाक तो खुलेगी ही, साथ ही जुकाम में भी राहत मिलेगी। अब रहा 5वां नुस्खा, गेहूं का चोकर। जी हाँ, वही चोकर जिसे रोटी बनाने से पहले छान कर निकाल दिया जाता है। थोड़े से चोकर में 2-3 लौंग और थोड़ा सा नमक डालकर काढ़ा बना लें। 1 कप काढ़ा दिन में 2 बार पीने से सर्दी जुकाम में आराम मिलता है। ये है छठा नुस्खा। बात अगर सर्दी जुकाम की हो और तुलसी का जिक्र ना हो, इम्पॉसिबल। सर्दी जुकाम में तुलसी तो रामबाण जैसी है। चाहे तो तुलसी की पत्तियां यूं ही धोकर चबा लें या फिर पानी में उबालकर काढ़ा बनाएं और दिन में 2-3 बार पी लें। तुलसी सर्दी जुकाम में फायदा ही करती है। 7वां नुस्खा वेरी स्पेशल। साउथ में रसम का बहुत इस्तेमाल होता है। इसमें इमली और काली मिर्च भी डाली जाती है। सर्दी जुकाम में रसम पी कर देखें। इसमें टेस्ट तो होता ही है, साथ ही ये शरीर से टॉक्सिन्स भी निकालता है और जमा हुआ जुकाम भी। तभी तो ये सर्दी जुकाम में भी बहुत फायदा करता है। तो दोस्तों, ये थे आज के 7 नुस्खे जिन्हें अपनाकर आप सर्दी जुकाम से बचे रह सकते हैं। अगले एपिसोड में फिर मिलूंगी कुछ नए नुस्खों के साथ। तब तक आप देखते रहिए चैनल वेलनेस।